दोस्तों, अगर आपके सीपीयू से कुछ इस तरह से साउंड आता है तो उसको कैसे ठीक करेंगे? बहुत आसान है, चलिए ठीक कर लेते हैं। देखिए, अपनी जो पावर की वायर है उसको निकाल लेते हैं सीपीयू से। यहाँ पर हमने वायर निकाल दी है। अब आपको अपनी रैम को भी निकालना है और निकालने के बाद देखिए इसको साफ़ करना है। हो सके तो कपड़े की मदद से साफ़ कर लीजिएगा। साफ़ करने के बाद इसको ठीक उसी तरह से रैम को आपको लगा देना है। यहाँ पर रैम को हमने लगा दिया है और हमारी रैम यहाँ पर लग चुकी है। अब आपने पावर का जो वायर है जो निकाला था उसको दोबारा लगा देना है। लगाने के बाद आपने अब पावर के बटन को ऑन कर लेना है। यहाँ पर देखिए पावर के बटन को हमने ऑन कर लिया है। अब यहाँ पर किसी तरह से कोई भी साउंड हमें नहीं सुनाई देता। अब ये प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है।